भैया वो 1 रुपया के नीचे के जितना सिक्का रहा वो तो गवर्नमेंट बंद कर दिया है। और जीएसटी की नई दर के मुताबिक पार्ले जी वाला जो 5 रुपये के आवत रहा बिस्कुट अब 4 रुपया 45 पैसा खोएगा। जो अपने रवि किशन जी जिन्होंने बताया, तो ये हमको यही नहीं समझ में आ रहा है आखिर इसको लेने जाएंगे तो 4 रुपया 45 पैसा नगद होगा कैसे। ये हमको तो समझ में नहीं आ रहा है। आप लोग को समझ में आ जाए जरूर बताइए।